ये तोता बड़ा प्यारा है जो मेरे हाथ से खा रहा था। मिट्ठू आप बहुत प्यारे लग रहे हो, आप बहुत प्यारे लग रहे हो। मारना नहीं है, जब खिलवाना है तो फिर डरना किस चीज़ का। देखो लटक के खा रहे, बड़ी मज़े की है, मेरा ख्याल है बहुत मज़े की है। खा लो खा लो, और चाहिए तो और ले लो। दुआएं देना हमें। ये ले लो ये लो। अब रुबेल के हाथ से खा लिए है, अब मैं भी खिला रही हूं। और खा लो। बहुत पसंद आई है। दूजा भी आ गया, वो दूसरा भी आ गया, उसको भी दे दो, वो भी थोड़ा खुश हो जाएगा। डर है, दोनों आ गए हैं। नहीं वो तो भाई डरता है, इसको दे दो, जो खाना चाहता है उसे दे दो। बस लेके तो भाग जाता है फिर। एक हाथ से पकड़ के खा रहा है, बड़ी मज़े की लगी शायद, फिर आके मांगता है मुझे भी खिलाना है हाथ। हाँ तू भी खिलवा ले, अभी चला गया ना। प्यारे से तोते ये खाना है, मुझे मारना नहीं। और भी खाना है, कुछ और भी खाना है, बस मतलब निकल गए तो चले गए। नहीं बच्चे पकड़ते नहीं है। हाँ पकड़ते नहीं है वैसे ही। हाँ बहुत प्यारा है, लेकिन हाथ में नहीं आता। तू भी बहुत प्यारा है, हाँ तू भी ले ले हाँ, आ ले तू भी खा ले।